क्या आप जानना चाहते हैं कुछ चींटियां बिना सांस लिए भी जिंदा रह सकती हैं? दरअसल कुछ चींटियां पानी में डूबकर 30 मिनट तक सांस लिए बिना जीवित रहती हैं। इतना नहीं, ये अपनी बॉडी के ऑक्सीजन को स्टोर करके रखती हैं। जैसे मतलब ये दुनिया की सबसे अनोखी और धीरज वाली जीव है। क्या आप जानना चाहते हैं धरती पर एक दिन में इतनी बारिश होती है कि सैकड़ों नदियां भर जाएं। लगभग 505,000 क्यूबिक किलोमीटर पानी एक दिन में बारिश के रूप में गिरता है। इतना पानी कि अगर इकट्ठा कर लिया जाए तो पूरी मानवता की प्यास बुझा सकता है। तो अगली बार बारिश हो, इसे प्रकृति का एक जादू समझो।